दुनिया में टेक्नोलॉजी का मांग इतना बढ़ गया है कि लोग सोने से लेकर जगने तक टेक्नोलॉजी पर ही निर्भर हैं। जैसे कि हम सभी सुबह में जल्दी उठने के लिए अलार्म घड़ी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि अलार्म घड़ी के आविष्कार से पहले सुबह जल्दी उठने के लिए लोग क्या करते होंगे। मैं आपको बता दूं कि अलार्म घड़ी के आविष्कार से पहले सुबह जल्दी उठने के लिए लोग मोमबत्ती का इस्तेमाल किया करते थे, जिसे स्टील या लोहे के प्लेट पर रखा जाता था और कीले फंसा दिए जाते थे। जैसे ही मोमबत्ती पिघलकर कीले तक पहुंचती थी तो कीले अपने आप स्टील के प्लेट पर गिर जाते थे, जिससे कीले के गिरने से होने वाली आवाज़ को ही अलार्म का नाम दिया गया था। इस तरह के जुगाड़ लगाकर सुबह जल्दी उठ जाते थे। और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।